स्वागत है आपका दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं एक टैबलेट के बारे में जो कि सेप्टास 200 है। सिफिक्सिन 200 के कंपोजिशन में ये सेप्टास 200 बनाया गया है। आज जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट, डोज और किन किन बार चीज़ में ये यूज होता है। चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप देखना शुरू कर चुके हैं मेडिटिव यूट्यूब चैनल वन स्टेप लर्न ऑफ एडवांस मेडिकल नॉलेज। चलिए शुरू करते हैं। ये जो आप देख रहे हैं सेप्टास 200, ये सिफिक्सिन के मदद से बनाया गया है। सिफिक्सिन एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है जो कि आपको मार्केट में मिल जाता है 92.84 रुपीज़ में। वो आप टाइम के अकॉर्डिंग वो बढ़ सकता है, आप जिस टाइम लेते हो उसके ऊपर निर्भर करता है। इसको मार्केट में लाया है इंटास फार्मास्यूटिकल कंपनी, जो कि एक बहुत ज़्यादा नाम कमाने वाला कंपनी है। आप जानते हैं इसको क्या क्या काम में यूज कर सकते हैं हम लोग। ये तो डॉक्टर उनका प्रिस्क्रिप्शन में उनके रोगी का सीवियरिटी देख के और उसका प्रॉब्लम देख के ये यूज़ करते हैं। फिर भी हम लोग जान लेते हैं नॉर्मली किन किन कामों में ये यूज़ होता है। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, जो कि हमारा पेशाब का एक इन्फेक्शन होता है, जिनमें होने से पेशाब का रुक रुक के आना और जलन होना, ये बहुत सारा कॉम्प्लिकेशंस आता है। हमारा पेट लोअर एब्डोमेन में या पेट के निचले हिस्से में दर्द रहता है। इन चीज़ में ये बहुत अच्छे से काम करता है, बैक्टीरिया को किल करके आराम देता है हमारा। और न्यूमोनाइटिस, जो कि लंग्स इन्फेक्शन के कारण से होता है, लंग्स हर तरीके का लंग्स इन्फेक्शन में ये बहुत अच्छे से काम करता है। लंग्स के इन्फेक्शन को मिटा के हमारा शरीर को बहुत आराम देता है। और सेक्सुअल जो हमारा पार्ट्स होता है उनमें जब इन्फेक्शन हो जाता है, इसमें ये टैबलेट बहुत ज़्यादा यूज होने वाले टैबलेट में से एक है। डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं। और थ्रोट इन्फेक्शन में भी ये बहुत अच्छा सा वर्क करता है। बहुत सारा काम है इनका। अब जान लिया हमने इसका किन किन चीज़ों में यूज होता है, और आप जानते हैं इसका डोज क्या क्या होता है। इसका डोज सामान्यतः हर दिन 2 टैबलेट ही डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं। वो रोगी का वेट और प्रॉब्लम का सीवियरिटी देख के डॉक्टर उनके प्रेस्क्राइब करते हैं। तो नॉर्मल अभी तक हर दिन 2 सुबह शाम खाने के बाद ही ज़्यादातर लिया जा सकता है। ये 5 से 10 दिन तक भी चलाया जा सकता है। इनका ऊपर RX लिखा हुआ है दोस्तों, इसका मतलब आप प्रिस्क्रिप्शन के रिक्वायरमेंट पे ही आप इसको खरीद सकते हो। आपका डॉक्टर के ज़रूरत के अकॉर्डिंग आपको डोज दे देता है डॉक्टर। और आप जानते हैं इसका साइड इफ़ेक्ट क्या क्या हो सकता है। ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट इसका बहुत सारा दिन लेने के बाद इसका हो जाता है, हेडेक होता है, वॉमिटिंग टेंडेंसी रहता है, और एनोरेक्सिया मतलब भूख नहीं लगना, ऐसा ही कुछ बहुत सारा साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। जब ये साइड इफ़ेक्ट मिले आप मेडिसिन को बंद कीजिए और आपका डॉक्टर के पास संपर्क कीजिए, जो कि आपको बेहतर ट्रीटमेंट दे सके। अब जानते हैं ये प्रेगनेंसी में यूज होता है कि नहीं होता है। दोस्तों ये प्रेगनेंसी में ज़्यादातर यूज नहीं लिया जा सकता। डॉक्टर फिर भी डॉक्टर उनका एक्सपीरियंस से ये डोज एडजस्ट करके लिए भी ले लेते हैं। आप समझ गए। अब मैंने बता दिया सेप्टास 200 के बारे में। आशा करते हैं आप सब अच्छे हैं। धन्यवाद दोस्तों।